नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल में स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं अंजीर के फ़ायदे के बारे में तथा उसके नुकसान और खाने के तरीके के बारे में। दोस्तों, अंजीर क्या है तो हम आपको बता दें, दुनिया भर में अंजीर को औषधीय और खाने का स्वाद बढ़ाने वाले गुणों के लिए जाना जाता है। इसे कुरकुरे और मीठे फल का इस्तेमाल कई वर्षों से रोगों के इलाज में किया जाता रहा है। अंजीर को स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद माना जाता है। पुराने समय में मानव द्वारा उगाए जाने वाले फलों में अंजीर का नाम भी शामिल है। इतना ही नहीं, इस फल का उल्लेख बाइबिल तक में किया गया है। अब इसी बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अंजीर सेहत के लिए कितनी लाभकारी है। अंजीर रसीली और गूदेदार फल होता है। दिलचस्प बात यह है कि अंजीर का स्वाद इस बात पर निर्भर करता है कि इसे कहाँ उगाया गया है, यानी कि वहाँ का मिट्टी कैसा है और वहाँ का एनवायरनमेंट कैसा है, यह कितना पका है। कब्ज, जुखाम और फेफड़ों से संबंधित रोगों के इलाज में अंजीर को लाभकारी माना गया है। अंजीर के बारे में हम आपको कुछ महत्वपूर्ण तथ्य बता दें, जैसे कि इसका वनस्पतिक नाम क्या होता है। तो अंजीर का वनस्पतिक नाम फिकस कैरिका होता है और ये मोरेसी वंश का पौधा है। सामान्य नाम इसे फिग कामन, फिग अंजीर, संस्कृत में दोस्तों इसे अंजीरम बोला जाता है। उपयोग होने वाले भाग क्या क्या हैं इसके, तो इसके फल, पत्तियां, छाल और जड़ तक उपयोग में लाए जाते हैं। अब इसके हम भौगोलिक विवरण के बारे में जान लेते हैं कि इसका भौगोलिक विवरण क्या होता है। तो अंजीर की उत्पत्ति एशिया के भूमध्य और पश्चिमी भाग में मानी जाती है एवं इसे भारत, चीन तथा अफ्रीका समेत कई देशों के उष्णकटिबंधीय भागों में उगाया जाता है। अमेरिका और यूरोप के कुछ हिस्सों में भी इसे अंजीर की खेती की जाती है। तुर्की दुनिया में अंजीर का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो आप लोग एक जनरल नॉलेज के रूप में भी इसे जान सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं इसके उपयोग के बारे में और इसका, जैसे कि अंजीर खाने का सही समय क्या होता है। तो हम आपको बता दें, अंजीर का उपयोग आप किसी भी समय हल्के आहार के रूप में कर सकते हैं, लेकिन अंजीर खाने का सबसे अच्छा समय सुबह ही माना जाता है। सुबह के समय अंजीर का उपयोग आपके शरीर के लिए ज़्यादा लाभदायक होता है। रात के समय अंजीर का उपयोग करना ज़्यादा लाभदायक नहीं माना जाता है। अब बात कर लेते हैं अंजीर की तासीर के बारे में। तो अंजीर का तासीर गर्म होता है और अधिक मात्रा में सेवन करने से यह शरीर में रक्तस्राव का कारण भी बन सकता है। अंजीर का उपयोग करने में रेटिना रक्तस्राव, रेक्टल रक्तस्राव और योनि में हल्का रक्तस्राव हो सकता है और हेमोलिटिक जैसी समस्याएं भी हो सकती हैं। यदि अंजीर खाने के बाद आपको रेक्टल और योनि रक्तस्राव हो रहा है तो इसका सेवन करना बंद करें और यह देखें कि उपयोग न करने में रक्तस्राव कम हो रहा है या नहीं। यदि नहीं तो अपने डॉक्टर से जांच करवाएं। अब बात कर लेते हैं अंजीर के कुछ और फायदे के बारे में, जैसे अंजीर के फायदे कैसे हमारे वजन को घटाते हैं। तो अंजीर वजन घटाने में अत्यंत सहायक होता है। इस वजह से इसको मोटे लोगों को खाने की सलाह दी जाती है। ऐसे जो लोग फैटी हो जाते हैं उन लोगों को अंजीर खाने की सलाह दी जाती है, परंतु इसके अधिक सेवन से सावधान रहें, क्योंकि इससे आपका वजन बढ़ भी सकता है, खासकर यदि आप इसे दूध के साथ लेते हैं तो। अब बात कर लेते हैं अंजीर के लाभदायक गुण, जैसे यौन रोगों के उपचार में कैसे ये फायदेमंद होता है। तो परंपरागत रूप से भारतीय उपमहाद्वीप में अंजीर का इस्तेमाल यौन रोगों को ठीक करने के लिए किया गया है। यह यौन संचारित रोगों के लिए भी एक सफल उपचार माना जाता है। हालांकि अनुसंधानों से इसके सकारात्मक प्रभाव की पुष्टि अभी तक नहीं हुई है। यह स्तंभन दोष के उपचार में भी इस्तेमाल किया जाता है। पौराणिक कथाओं में अंजीर को एक शक्तिशाली यौन पूरक के रूप में देखा गया है। यौन शक्ति बढ़ाने के लिए 2 से 3 अंजीर पूरी रात दूध में सोखने के लिए छोड़ दें, सुबह उसे खा लें। यह प्रजनन स्वास्थ्य यानी कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ को भी बढ़ाता है। जिस तरह गर्भावस्था में अंजीर अच्छा है, गर्भवती स्त्रियों में लव की कमी यानी कि आयरन की कमी को पूरा करता है। हम बात कर लेते हैं अंजीर का उपयोग कब्ज में कैसे छुटकारा दिलाता है। अंजीर में उच्च मात्रा में फाइबर पाया जाता है। यह एक मध्य आकार यानी कि 50 ग्राम के अंजीर में 1.45 ग्राम फाइबर होता है, जो न
केवल कब्ज से राहत दिलाता है अपितु उससे बचाव में भी मदद करता है। यह मल त्यागने की क्रिया को बहुत आसान कर देता है और इसे नियमित भी कर देता है। 2 अंजीर को रात भर पानी में भिगोकर सुबह खाने से और ऊपर से उसी पानी को पीने से पेट साफ हो जाता है। अंजीर का सेवन करने से डायरिया से भी बचा जा सकता है तथा अंजीर पाचन शक्ति में सुधार करके उससे संबंधित समस्याओं को खत्म कर देता है। अब बात कर लेते हैं हमारे हड्डियों के लिए कितने फायदेमंद है। अंजीर कैल्शियम, पोटेशियम और मैग्नीशियम से प्रचुर होता है जो हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए प्रमुख तत्व है। इसका सेवन करने से ऑस्टियोपोरोसिस जैसे हड्डियों के विकारों से भी संरक्षण मिलता है। चूँकि यह फास्फोरस का भी एक समृद्ध स्रोत है, इसलिए हड्डियों के विकास को बढ़ाता है और उनके पतन को भी रोकता है। अब बात कर लेते हैं हम लोग अंजीर के लाभ। कोलेस्ट्रॉल को कैसे कम करता है। अंजीर पेक्टिन नामक एक घुलनशील फाइबर होता है जो कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करने में मदद करता है। अंजीर में मौजूद फाइबर आपके पाचन तंत्र के अतिरिक्त कोलेस्ट्रॉल को साफ करता है और उसे खत्म करने के लिए कोलेस्ट्रॉल को आंतों तक ले जाता है। सूखे अंजीर समग्र कोलेस्ट्रॉल को कम करते हैं क्योंकि उनमें ओमेगा 3, ओमेगा 6 फैटी एसिड और फाइटोस्टेरॉल मौजूद होते हैं जो शरीर में प्राकृतिक कोलेस्ट्रॉल संश्लेषण को कम करने के साथ साथ ब्लड प्रेशर को भी नियमित रखते हैं। अंजीर में विटामिन B6 मौजूद होता है जो शरीर में सेरोटोनिन के उत्पादन का कारण बनता है। यह सेरोटोनिन आपके मूड को अच्छा बनाता है, यानी कि आपके मूड बूस्टर का भी काम करता है। अब हम बात कर लेते हैं अंजीर के, जैसे कि अगर आपको रक्तचाप होता है यानी कि आपका हाई ब्लड प्रेशर है तो उसमें कैसे फ़ायदेमंद है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि दैनिक आहार में आज अंजीर का सेवन आपके रक्तचाप को कम करने में मदद करता है। अंजीर में फाइबर ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है जो रक्तचाप के जोखिम को कम करने में मदद करता है। इसके साथ साथ अंजीर में ओमेगा 3 और ओमेगा 6 भी होते हैं जो रक्तचाप को नियंत्रण में मदद करते हैं। अब बात कर लेते हैं हम अंजीर खाने के हृदय के क्या फ़ायदे हैं। तो करोनरी हृदय रोग एक घातक हृदय रोग है जो मुख्य रक्त वाहिकाओं को अपने शिकार बनाकर रक्त प्रवाह को बाधित कर देता है। अंजीर आपके रक्त में ट्राइग्लिसराइड के स्तर को कम करके मदद करता है और आपके हृदय के स्वास्थ्य में सुधार करता है। ट्राइग्लिसराइड रक्त में मौजूद वसा के कणों को कहते हैं जो हृदय रोगों को एक प्रमुख कारण है। सूखे अंजीर में फिनोल, ओमेगा 3 और ओमेगा 6 फैटी एसिड पाया जाता है। यह फैटी एसिड करोनरी हृदय रोग के जोखिम को कम करने में हमारी रक्षा करता है। अब बात कर लेते हैं हम लोग और इसके कुछ फ़ायदे के बारे में। जैसे मधुमेह का रोग होता है तो अमेरिकन डायबिटीज एसोसिएशन के अनुसार अंजीर मधुमेह को कंट्रोल करने में अति सक्षम होता है। अंजीर की पत्तियों का सेवन शुगर के रोगियों को इंसुलिन के इंजेक्शन पर निर्भरता को कम कर देता है। अब बात कर लेते हैं हम लोग अंजीर का उपयोग मूत्र समस्याओं में कैसे होता है। तो अंजीर में अधिक मात्रा में पोटेशियम होता है जो मूत्र द्वारा शरीर में बाहर निकलने वाले तत्व को नियंत्रित करता है। यह कैल्शियम के पतन को रोकता है और विषाक्त पदार्थ को शरीर से बाहर निकालने में हमारी मदद करता है।